हेलो टू माय यूट्यूब फैमिली। आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में वापस से बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि हम देख रहे हैं कि हमारे आसपास में मौसम बहुत तेजी से बदल रहा है और जिनकी भी इम्यूनिटी लो है उनको तो इस बदलते मौसम से सबसे पहले प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। कहीं तो भी दिन भर बहुत गर्मी है, कहीं तो भी बारिश जैसा मौसम हो जाता है, कोई 2-3 घंटे मौसम सुहाना सा लगता है, कभी मौसम बिल्कुल ही खराब लगता है। तो आपको भी ऐसा होता है और फिर फीवर, कफ, खांसी सब कुछ साथ में। और अभी तो मुझे ऐसे ऐसे कंप्लेन्स आ रहे हैं कि स्मृति एक एक महीने तक हमारा जो सर्दी है, खांसी है वो दूर ही नहीं हो रहा है। एलोपैथिक मेडिसिन ले रहे हैं, 5-5 दिन 6-6 दिन का एंटीबायोटिक का कोर्स हो चुका है, उसके बाद भी कहीं भी रिलीफ नहीं है। उसके रिएक्शंस अलग होते हैं। तो वैसे भी लोग परेशान होते हैं कि एलोपैथिक मेडिसिन कितनी खाएं। पर आपको पता है आयुर्वेद में हमारे पास फीवर के लिए, कफ कोल्ड के लिए, हर एक के लिए ऐसी सटीक रेमेडीज है जो आपको बिल्कुल ही ठीक कर देगी और वो मात्र 2-3 दिन में। कई बार हमें ये भी इश्यूज होता है कि बहुत सारे फीवर के साथ वीकनेस फील होती है, अच्छा नहीं लगता, हिम्मत नहीं होती उठने की। तो वो सारा कुछ एक पैकेज के रूप में मैं आपके लिए लेके आई हूँ। आपको पता है मेरे घर में भी ये प्रॉब्लम हुई क्योंकि जिसकी भी परिवार में इम्यूनिटी लो है, सारा खेल आपकी इम्यूनिटी का है। इम्यूनिटी लो तो बीमारी आपको 100% अट्रैक्ट करेगी क्योंकि हम पसीना तो बहाते ही नहीं। दिन भर घर में, एसी रूम में, गाड़ी में निकले एसी में, तो बीमारी होना तो लाजमी है। तो चलिए मैं आपको बहुत प्यारे से छोटे छोटे प्रोडक्ट जिसमें बहुत कम मेहनत है और हाँ रेमेडियल इफेक्ट बहुत ज्यादा है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ पतंजलि की एक महासुदर्शन घनबटी आती है जिसको आप फीवर के लिए यूज कर सकते हैं। या 5-6 दिन तक 2-2 गोली खाने के बाद सुबह शाम खा सकते हैं। बहुत ज्यादा सुपर इफेक्टिव है, आपका फीवर इससे उतर जाएगा। दूसरी जो फीवर के लिए चीज है वो है एक जड़नाशक क्वाथ। ये भी पतंजलि का है। ये क्वाथ एक्चुअल में बहुत कड़वा होता है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप एक सिंगल पर्सन के लिए बना रहे हैं तो 1 गिलास पानी में आधा चम्मच आप क्वाथ को डालिए और जब वो हाफ हो जाए या 1/4 रह जाए तो उसको आप मीडियम गर्म गुनगुना पीने की कोशिश कीजिए। जितना गर्म आपको सुहाए वो आप पीजिए। हाँ, ये सुपर इफेक्टिव है। इसके आप सारे इंग्रेडिएंट्स पढ़ सकते हैं, इसके पीछे लिखे हैं। इसमें कोई भी आपको नुकसान करने वाले इंग्रेडिएंट्स नहीं है। अब फीवर के साथ कफ कोल्ड भी आता है, तो कफ कोल्ड के लिए क्या करें? गले में खराश रहती है, टॉन्सिल जैसा फील होता है, रात को नींद नहीं आती, खरखरा सा फील होता है गले में, तो मैं आपके लिए बहुत अच्छी 3 च्यूएबल टैबलेट्स बताती हूँ आपको। एक है खदिरादि बटी, दूसरी है लवंगादि बटी और तीसरी है कंठामृत। इन तीनों से जो भी आपको अच्छी लगे आप हर 2 घंटे में या जब भी आपको ऐसा लगे कि मुझे खराश हो रही है, आप रेगुलर बेसिस में इसको यूज कर सकते हैं। बाकी आपको इसमें कोई भी आपको चूस के खाना है, आपको इसमें कहीं भी कोई भी आपको साइड इफेक्ट्स तो है नहीं, तो ऐसे भी कोई प्रॉब्लम नहीं। और ये है स्वासारी क्वाथ। ये भी कफ एंड कोल्ड के लिए यूज होता है। इसका टेस्ट तो नॉर्मल है, कुछ बहुत आपको खराब नहीं लगेगा। तो ये जो है ये 5 से 10 ग्राम आप 400 ml पानी में मिला के बना सकते हैं। 100 ml रह जाए तो इसको पी सकते हैं। हालांकि इसके डोसेज यूजेस सब लिखे रहते हैं और वैसे आप अगर सिंगल पर्सन के लिए बना रहे हैं तो 1 गिलास पानी में आप 1 चम्मच या कुछ ज्यादा ही आपको कफ एंड कोल्ड है तो 1.5 चम्मच आप यूज करके स्वासारी क्वाथ भी पी सकते हैं। सर्दी खांसी तो आपकी बिल्कुल चली जाएगी। और हाँ, जिनको वीकनेस की भी साथ में समस्या है तो वीकनेस के लिए सबसे अच्छी चीज जो मैं आपको बताऊं वो है मुनक्का, अंजीर, खजूर, किशमिश। ये सब आप अपनी सुबह की मॉर्निंग डाइट में खाली पेट लेने का प्रयास करें। तो उससे क्या होगा, जो आपको जनरल वीकनेस हो रही है वो नहीं होगी। और उसके अलावा एज यूजुअल आपको दिन में 2 बार या 3 बार आप स्टीम लेने की कोशिश करें। और बहुत ही सिवियर है, अगर कुछ लगता है कफ है या कोई सिवियर इन्फेक्शन है तो मैं चाहूंगी कि आप कड़वे नीम की पत्ती और नॉर्मल अपने घर में कोई भी पिसी हुई हल्दी लेके आप स्टीम बॉक्स में डाल लें और उसका स्टीम लें। तो ये सारी सुपर इफेक्टिव रेमेडीज अगर आप एक साथ 2-3 दिन के लिए भी करते हैं सिंसियरली, देखिए आप एलोपैथी में जाते तो बहुत जल्दी से हैं, पर ध्यान रखिएगा कि एलोपैथी की जो भी मेडिसिन होती है उससे रिलीफ तो इंस्टेंट होता है, बट हाँ लॉन्ग टर्म साइड इफेक्ट्स बहुत ज्यादा होते हैं। जो आपके शरीर में रिएक्शंस होते हैं वो आज तक जो आप इतनी एलोपैथी की मेडिसिन खाते हैं ना उससे होती है। आयुर्वेद टाइम जरूर लेता है और आपकी बॉडी को यूज टू होने में भी टाइम लगता है। सबका समय अलग अलग होता है, किसी को तुरंत इफेक्टिव करता है, किसी को लेट से, क्योंकि जैसी जिसकी बॉडी। पर हाँ, मैं इतना गारंटी करती हूँ कि आपके शरीर में कहीं भी आपको कोई नुकसान नहीं होगा। पर हाँ स्टिल आपको अगर शरीर में गर्मी होती है या वात पित्त कफ में से कुछ भी बढ़ता है इनको खाने से, तो आप मुझे कमेंट में लिखिए, मैं उसके बारे में भी डिटेल्ड वीडियो लाके आपके पर्सनल प्रॉब्लम्स भी एड्रेस करूंगी।
और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करना न भूलें। और हाँ, बाकी प्रोडक्ट्स के अगर आपको लिंक्स चाहिए तो वो भी मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। तो ऐसे ही और जेन्युइन और ऑथेंटिक वीडियोस के लिए जुड़े रहिए मेरे साथ मेरे ही चैनल में। और अभी तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत थैंक यू।